फ्रेंड्स, स्वागत है एक नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले फ्रेंड जो कि कीबोर्ड साउंड। जैसे कि आप कीबोर्ड में साउंड जो है डिसेबल कैसे करें, आज की वीडियो हम यही सीखेंगे। और फ्रेंड, इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड, मैं आपको बता देता हूँ, मेरे पास हैंड सेट है वीवो V70 प्रो। तो फ्रेंड, अगर आपके पास कोई सा भी है, MI, रेडमी, वीवो या सोनी, कोई सा भी है, उसमें भी आप बड़े आसानी से कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, आपको करना कैसे है वो मैं बता देता हूँ। और फ्रेंड, सबसे पहले सेटिंग, जैसे कि आपको कीबोर्ड को ऑन कर लेना है। आप कहीं से भी कर ले, मैसेज, व्हाट्सएप, कहीं से भी कर सकते हैं, लेकिन मैं मैसेज से कर लेता हूँ। अरे आप यहाँ देख सकते हैं, या मैं ऐड या कहीं से भी कर लूँगा। और यहाँ पे के का जो ऑप्शन आ रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा। सेटिंग्स पे क्लिक करना है, और सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो आपको करना क्या है वो मैं बता देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं साउंड, तो साउंड पे क्लिक करना है। साउंड पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा वाइब्रेट साउंड, और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आपको क्या करना है, अगर वाइब्रेट करना है, डिसेबल करना है, तो आप डिसेबल कर सकते हैं यहाँ पे, जो कि आपका साउंड जो है, आप टच जो कि आप कीबोर्ड। तो फ्रेंड, जैसे कि ये आवाज़ जो है इसका कीबोर्ड का बंद हो चुका है। अगर आपको बढ़ाना है तो आप बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन फ्रेंड आपको साउंड में जाना है। जैसे कि देख सकते हैं आप, इसी तरह से आप बढ़ा सकते हैं अपना कीबोर्ड का साउंड। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में आपने सीख लिया है कीबोर्ड का साउंड कैसे बढ़ाते हैं और कम करते हैं। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में बस इतना ही। शेयर, सब्सक्राइब, लाइक, बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।